बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह की मेहरबानी से मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ एक अच्छी वाली रेसिपी बता रही हूँ जो बहुत ही लिहाजा लजीज मज़ेदार भी है और एक दवाई के तौर पे इस्तेमाल भी हो रही है। और खांसी, गले खराश और रेशा बलगम की वजह से भी इंसान परेशान है। बच्चे बूढ़े सब के लिए ये बहुत अच्छी रेमेडी है जो मैंने तैयार की है। तो मैंने इसमें डाली है, 1 कप मैंने लिया ये इसका शक्कर का। ये देखें, 1 कप मैंने शक्कर का लिया है और इसके अंदर आधा कप मैंने डाला है, यानी कि 50 ग्राम खसकास थी और 1 कप शक्कर का था। ये मैंने मिक्स किया है, आप ज़्यादा भी कर सकती हैं अगर पसंद आए तो। ये देखें, मैंने उसको बना के ये रखा है। मैंने कहा ये भी मैं आपसे शेयर करूँ। 1 कप मैंने शक्कर का लिया है और आधा कप मैंने खसकास का लिया है, यानी वो खसकास थी 50 ग्राम। तो 1 कप शक्कर का ले लें, यानी कि 5 शक्कर हो और 50 ग्राम आपकी खसकास हो। तो ये जिसे खसखस कहते हैं वो खसकास मैंने डाली है इसके अंदर। खांसी के लिए, नज़ले के लिए, गले की खराश के लिए, रेशे के लिए बहुत मुफीज़ है और बहुत बेहतर है। गुड़ तो आपको पता है वैसे ही बहुत अच्छा है खांसी के लिए। और ये गला साफ़ करता है। आजकल जिस तरह धुंध पड़ रही, जिस तरह आलूदगी छाई हुई है आसमान पे, उसके लिए बहुत बेस्ट है। आप घर में इस्तेमाल करें, बच्चे बूढ़ों के लिए, सब के लिए। ये आपको इंशाल्लाह ज़रूर पसंद आएगी। तो मैंने इसको तैयार किया है। मैंने वीडियो बनानी थी, अंधेरा हो चुका था, लाइट गई हुई थी। तो मैंने कहा मैं अब इसको तैयार कर दूँ, फिर अचानक लाइट आ गई तो चीज़ें मैं मिक्स कर बैठी थी। तो फिर भी मैंने कहा मैं आप लोगों से शेयर करूँ, अपने बहन भाइयों से। तो मैंने इसलिए इसकी अब वीडियो मैं बना रही हूँ। तो ये बहुत मज़ेदार लजीज़ा बनी है, मैंने इसको चखा है। वैसे तो गुड़ हम खाते ही रहते हैं क्योंकि आजकल आपको पता है जिस तरह का मौसम हुआ है, आलूदगी वाला, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, दवाई तो इतनी जल्दी असर नहीं कर रही। सही पूछे तो यही ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, कहवा वगैरह, ये पिंक चाय और ये गुड़ वगैरह, ये चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं आजकल। तो आप ये घर में बना के एक बोतल में रखें। तो 1 चमची जब सोने वक़्त बैठे हो, खांसी तेज़ हो रही हो, इसकी एक 1 चमची इसकी खा लें। नहीं तो जब भी बैठे हों 1 चमची इसकी मुँह में डाल लें। इसको चबाएँ, खाएँ और ये बहुत टेस्टी और गरम-गरम खसकास आपको पता है वैसे ही गरम होती है और गुड़ भी गरम है और ये बलगम भी ख़त्म करेगी और एक मज़ा भी आएगा और गरम भी होएगी। ज़्यादा सर्दी भी नहीं लगेगी आप लोगों को। और ये बहुत मुफ़ीद है, बहुत अच्छी है, बेस्ट चीज़ है। घर में ज़रूर बनाएँ और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।